एक गांव में प्यारी सी किट्टू बिल्ली रहती थी। एक दिन किट्टू ने गांव के सभी बच्चों को इकट्ठा किया और बोला, चलो आज पहाड़ों में टूर पर चला जाए। सभी बच्चे तैयार हो गए और बस को खुद किट्टू चलाने लगी। पहाड़ी में पहुंचने पर अचानक मोड़ आता है और बस खाई में जा गिरती है। किसी तरह सभी बच जाते हैं। बच्चे कहीं और होते हैं और किट्टू बिल्ली कहीं और होती है। बेहोशी की हालत में किट्टू को बच्चों की आवाज सुनाई देती है। बच्चों को जंगल में एक भेड़िया घेरे रहता है। तभी उधर से किट्टू दौड़ते हुए आता है और भेड़िए पर उछलकर वार करता है। एक ही वार में किट्टू भेड़िए को गिरा देता है, जिसके बाद सभी बच्चे किट्टू के इस बहादुरी को देखकर खुश हो जाते हैं और ताली बजाकर किट्टू का उत्साह बढ़ाते हैं, जिसके बाद सभी हंसी खुशी घर को लौट आते हैं। दोस्तों, किट्टू के इस बहादुरी के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।